हाँ जी भाई, आज का लेके आए हो? आज का जो मदरबोर्ड है एमडी का है, आप देख सकते हैं एमडी का है। और इसमें ना काम किया हुआ है, ऑलरेडी किसी ने इस पे काम कर रखा है और ये ऑन नहीं हो रहा है। तो मैं अभी इसको ऑन करके दिखाऊंगा आपको। तो अभी ये यहाँ पे प्रॉब्लम दिख रही थी मेरे को कि इस जगह से प्रॉब्लम है, क्योंकि यहाँ पे एक वो रखा है, मॉइस्चर लगा हुआ है। तो अभी इसको चेंज करके देख लेते हैं, उसके बाद देखते हैं ये बोर्ड ऑन होगा या नहीं होगा। अगर ये बोर्ड ऑन हो जाएगा तो आपको वीडियो को लाइक करना होगा, चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और